कभी ऐसा हुआ है कि आपकी खांसी नहीं रुक रही हो कोई मीटिंग या क्लासरूम में? सो आपको बेसिकली 3 स्टेप्स फॉलो करना पड़ेगा। फर्स्ट स्टेप इज स्वालो हार्ड। देन सेकंड स्टेप, हैव ए सिप ऑफ वाटर। सो थोड़ा सा पानी पीने के बाद आपको अपना टंग माउथ के ऊपर वाले सरफेस में ऐसे ज़ोर से हार्ड प्रेस करना पड़ेगा। सो उससे क्या होता है कि आपका जो वेगस रिफ्लेक्स है वो इनहिबिट हो जाता है, और उसके कारण आपका ब्रेन एक्चुअली भूल जाता है कि आपको खांसना था, और इसी तरह आप उसको स्टॉप कर सकते हो।